क्या हुआ? ठीक हो? इसमें भी झटका मारोगे भी। नहीं। चलो ऊपर हो जाओ और ऊपर। गुड। ऐसे रखो दोनों हाथ। झटका मत मारना, सर डर बहुत लग रहा है। ढीला छोड़ो। ठीक है, हाँ। ढीला छोड़ो। टाइट करोगे तो चोट लगेगी। ढीला छोड़ना बिल्कुल। ठीक है सर। लूज छोड़ो।